बेंगलोर के इंदिरा नगर से बेंगलोर की एक झुग्गी झोपड़ी तक का सफर तय करना होगा अभी। तो कविता यूं है, उस अमीरे शहर के दरवाजे पर, उस अमीरे शहर के दरवाजे पर कचरे की पेटी दिखी, उस अमीरे शहर के दरवाजे पर कचरे की पेटी दिखी, जाने क्यों उसमें भूख से लिपटी हुई रोटी दिखी। उस अमीरे शहर के दरवाजे पर कचरे की पेटी दिखी, जाने क्यों उसमें भूख से लिपटी हुई रोटी दिखी, वो भूखा फकीर तरसता रहा एक निवाले को, महल के कुत्तों के आगे मांस की बोटी दिखी। और एक कोने में बिलखती रही इंसानियत की बस्ती, एक कोने में बिलखती रही इंसानियत की बस्ती, आज फिर मंदिर के चौखट पर रोती हुई बेटी दिखी, आज फिर मंदिर के चौखट पर रोती हुई बेटी दिखी, और बेटी को कोख में मारने वाले खुद को कोसने लगे, बेटी को कोख में मारने वाले खुद को कोसने लगे, जब उन्हें दीपा और सिंधु में उम्मीद की अंगीठी दिखी, जब उन्हें दीपा और सिंधु में उम्मीद की अंगीठी दिखी, और चंद सिक्कों के लिए बहू को बेटी ना बना सके, चंद सिक्कों के लिए बहू को बेटी ना बना सके, वो मासूम जाने क्यों चिता पर लेटी दिखी, वो मासूम जाने क्यों चिता पर लेटी दिखी, और एक हवस की चिंगारी ने जान ले ली उसकी, एक हवस की चिंगारी ने जान ले ली उसकी, कल फिर एक निर्भया अखबार में से शक्ति दिखी, कल फिर एक निर्भया अखबार में से शक्ति दिखी, और उस शजर को काटने वालों के हाथ क्यों नहीं कांपे, उस शजर को काटने वालों के हाथ क्यों नहीं कांपे, उस पेड़ के कटते ही परिंदों की दुनिया मिटती दिखी, उस पेड़ के कटते ही परिंदों की दुनिया मिटती दिखी, और वो भूखा किसान मर गया सियासत की रंजिश में, वो भूखा किसान मर गया सियासत की रंजिश में, सियासत की बंजर जमी पर उसकी लाश की मिट्टी दिखी, सियासत की बंजर जमी पर उसकी लाश की मिट्टी दिखी, और घर से निकलते वक्त तकलीफ तो बहुत हुई थी, घर से निकलते वक्त तकलीफ तो बहुत हुई थी, जब भी माँ से बातें की उसकी तबीयत फीकी दिखी, और वो मोहब्बत में दूर चली गई मुझे रुसवा करके, और वो मोहब्बत में दूर चली गई मुझे रुसवा करके, मगर तन्हाई में भी उसकी रूह तरसती दिखी। आखिरी पंक्ति की, गजल लिखने की चाहत में जो मैंने कलम उठा लिया, गजल लिखने की चाहत में जो मैंने कलम उठा लिया, तो कलम की स्याही भी महकती दिखी। और एक छोटे शेर, छोटा शेर की, कैसे कहूँ किससे करूँ बात, मुझे होश नहीं, कैसे कहूँ किससे करूँ बात, मुझे होश नहीं, मैं कैसे संभालूँ ये जज्बात, मुझे होश नहीं, कैसे कहूँ किससे करूँ बात, मुझे होश नहीं, मैं कैसे संभालूँ ये जज्बात, मुझे होश नहीं, कल रोते हुए पोछे थे उसने आंसू मेरे, कल रोते हुए पोछे थे उसने आंसू मेरे, ये सच थे या थे मेरे ख्यालात, मुझे होश नहीं। कि आज बारिश बहुत धीरे हो रही है, आज बारिश बहुत धीरे हो रही है, क्या सच में तू रो रही है, आज बारिश बहुत धीरे हो रही है, क्या सच में तू रो रही है, और वो मोर बहुत उदास है तुझे देखकर, वो मोर बहुत उदास है तुझे देखकर, कि तू खुद में खुद को खो रही है, और मेरी कान्हा बनने की हैसियत तो नहीं, मेरी कान्हा बनने की हैसियत तो नहीं, मगर तू क्यों मीरा की तरह मदहोश हो रही है। और एक छोटी कविता और की, तड़पता रहा वो कचरे की ढेर में, तड़पता रहा वो कचरे की ढेर में, उसकी भूख रोटी तलाश रही थी, तड़पता रहा वो कचरे की ढेर में, उसकी भूख रोटी तलाश रही थी, उस भिखारन के आंखों के आंसू प्यास से नाले में पानी तलाश रही थी, तड़पता रहा वो कचरे की ढेर में, उसकी भूख रोटी तलाश रही थी, उस भिखारन की आंखों के आंसू प्यास से नाले में पानी तलाश रही थी, इसी चौराहे पर, हाँ इसी चौराहे पर उस बच्ची की आबरू गई थी, इसी चौराहे पर उस बच्ची की आबरू गई थी, अब लोगों की हाथे मोमबत्ती तलाश रही थी, अब लोगों की हाथे मोमबत्ती तलाश रही थी, और वो बकरा बड़ा हुआ गाय का दूध पीकर, वो बकरा बड़ा हुआ गाय का दूध पीकर, सियासत इसमें अपना मजहब तलाश रही थी, सियासत इसमें अपना मजहब तलाश रही थी, और जिसने कोख में अपनी बेटी को मार दिया, जिसने कल कोख में अपनी बेटी को मार दिया, वो अपने बेटे के लिए कल बहू तलाश रही थी,
वो अपने बेटे के लिए कल बहू तलाश रही थी। जिसने कोख में अपनी बेटी को मार दिया वो कल अपने बेटे के लिए बहू तलाश रही थी। ये कलम बिलख के रोने लगी जब उसे पता चला, ये कलम बिलख के रोने लगी जब इसे पता चला कि मेरी कविता आंसुओं में मोती तलाश रही थी। बहुत धन्यवाद, थैंक यू।